સુરક્ષિત માર્ગ પ્રદાન કરવા અને બે હજાર પચાસ સુધી ગ્લોબલ લેવલ પર અથડામણ મુક્ત સમાજ બનાવવા માટે હોન્ડાનો દ્રષ્ટિકોણ આગળ વધારવા હોન્ડા ઇન્ડિયા ફાઉન્ડેશન એટલે કે એચઆઈએફ જે ભારતની હોન્ડા ગ્રુપ કંપનીઓનો સી એસ આર હિસ્સો ધરાવે છે એને પોતાના સડક સહાયક સુરક્ષિત માર્ગ સુરક્ષિત જીવન પ્રોજેક્ટના ભાગરૂપે ગુજરાત પોલીસને પચાસ ખાસ ક્વિક રિસ્પોન્સ ટ્રીમ ક્યુ ટી વાહનો પોલીસને હસ્તગત કરવામાં આવ્યા જે રાજ્યભરમાં સુરક્ષિત માર્ગ અને જાહેર સુરક્ષા માળખાને મજબૂત કરવાની દિશામાં કાર્યરત રહેશે जी बहुत बहुत नमस्कार आज हमारा एक रोड सेफ्टी से लिंक इनिशियेटिविथ है क्यू आर डी वहीकल्स फिफ्टी क्यू आर डी वहीकल्स हमने गुजरात गवर्नमेंट को दिए हैं इसमें कि रोड सेफ्टी का जो टारगेट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का और होंडा का भी कि 2050 तक हमें जीरो रोड एक्सीडेंट देश अचीव करना है और उसके लिए पुलिस की क्षमता बहुत ज़्यादा मैटर करती है क्विक रिस्पॉन्स टीम एक्सीडेंट अगर होता है वहाँ इन्फोर्समेंट है उस एरिया की या क्विक रिस्पॉन्स करके जितना बचाव करा जा सकता है उसमें हेल्प मिलेगी पुलिस की क्षमता बढ़ेगी इससे तो पचास बाइक्स हमने दिए हैं अभी इनको कस्टमाइज़ करा गया है हमारी एक बाइक आती है सी बी थ्री फिफ्टी आइन जो कि पुलिस को सूट करती है जो आजकल हाईवेज़ हैं जो स्पीड्स हैं उसको कस्टमाइज़ करके पी सिस्टम जी बाकी अलार्म सिस्टम ये सारा ऐड करके पुलिस के लायक बिल्कुल बना के उसको आज हमने दिया है और गृह मंत्री जी ने हमारी बड़ी हेल्प करी इसके अंदर वो थे साथ में इनग्रेशन में इसमें तो ऐसे इनिशिएटिव के थ्रू रोड एक्सीडेंट्स को हम इम्प्रूव करना चाहते हैं इंडिया के अंदर जी चार पहलू हैं बेसिकली एक तो होता है पब्लिक अवेयरनेस होंडा का मेन पिलर है पब्लिक अवेयरनेस हम लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रांग तरीके से हर एज के ग्रुप को सेफ्टी राइडिंग ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं स्कूल के बच्चों को इंडस्ट्री में बुला के उनका माइंडसेट चेंज करने के ऊपर काम करते हैं तो एक पहलू हो गया अवेयरनेस जिसके ऊपर होंडा बड़ा स्ट्रांगली काम कर रहा है दूसरा आता है एनफोर्समेंट जिसके लिए हिंदुस्तान में जरूरत है अभी स्ट्रांग होने की उसके अंदर पुलिस की क्षमता को ऐड करना तो ये ये वाला इनिशिएटिव उसमें हेल्प करता है बाइक के साथ पुलिस वाला प्रेजेंट अगर रहता है तो इन्फोर्समेंट भी बढ़ती है लोग देख के रूल फॉलो करना शुरू करते हैं कुछ हो जाए तो ये क्विक रिस्पॉन्स की तरह सपोर्ट भी करते हैं उनको तो दोनों ही चीज़ें एक्सीडेंट कम करने में भी हेल्प करेंगे और एक्सीडेंट अगर हो गया तो वहाँ पहुँच के हेल्प करने में भी हेल्प मतलब पहुँच के हेल्प भी होगी उसके अंदर दूसरा होता है इंफ्रास्ट्रक्चर उसमें गवर्नमेंट काफ़ी काम कर रही है अभी बट इंडिया जितना बड़ा है उसके अंदर पब्लिक का अपना माइंडसेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है तो माइंडसेट के ऊपर होना बहुत स्ट्रांगली काम कर रहा है उसके साथ ही हमने ये इनिशिएटिव लिया एनफोर्समेंट और माइंडसेट अगर मिल जाएगा तो एक्सीडेंट्स काफी कम होंगे इंडिया के अंदर रिपोर्ट बाय अश्विन लिंबाचिया भारत वीर अहमदाबाद